तो जा रही है जी शिवाली। अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एंड अदर व्लॉग। हाँ जी, सुनाएं क्या हाल चाल है आप सबके? ठीक हैं, ठीक ठाक हैं? क्या हो रहा है? नाश्ता कर लिया आप लोगों ने? हमने तो नाश्ता कर लिया जनाब। ये देखें, चाय भी आ गई है हमारी तो नाश्ता कर लिया हम लोगों ने। हाँ जी, तो यार कस्टमर आ गए थे इसलिए मैंने बंद कर दिया। तो आज का व्लॉग बड़ा मज़ेदार होने वाला है। वेले बैठे हैं, कम कम कहीं है नहीं सानू। बेइज्जती करा रही थी सारा दिन। बेइज्जती करा के, बेइज्जती इस बंदे वैसे होंगी साडी ते सारा दिन बेइज्जती करा ली थी या शाम में जाके सो जाएगा। चल, सुबह उठ के अपना यही काम ਹੁੰਦਾ ऐसा दोस्तों। ਇਹ ਭਾਈ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਭਾਈ ਹੈਗੇ ਨਾ, ਇਹ ਜੱਲਾ ਦੇ ਬਹੁਤ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੈਗੇ ਆ। ਆਈਡੀਆਂ ਵੀ ਸੇਲ ਪਰਚੇਜ਼ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ। ਕਿਸੇ ਨੇ ਆਈਡੀ ਲੈਣੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਰਾਬਤਾ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਨੰਬਰ ਮੈਂ ਨੀਚੇ ਡਿਸਕ੍ਰਿਪਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਦੇ ਦਿੰਦਾ ਹੈਗਾ ਵਾ। ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਆਈਡੀ ਦਾ ਲਿੰਕ ਵੀ ਦੇ ਦਿੰਦਾ ਹੈਗਾ ਵਾ। ਜਿਹੜੇ ਭਾਈ ਨੇ ਆਈਡੀ ਜੱਲਾ ਲੁੱਡੋ ਦੀ ਲੈਣੀ ਹੋਵੇ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਰਾਬਤਾ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਤੇ ਇਹ ਬਹੁਤ ਮਾਸਟਰ ਹੈਗੇ ਜੱਲਾ ਲੁੱਡੋ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਰਾਤ ਨੂੰ 4000 ਵਜੇ ਤੱਕ ਦੱਬ ਕੇ ਰੱਖਦੇ ਜੱਲਾ ਲੁੱਡੋ ਨੂੰ। ਤੇ ਦੇਖੋ ਚੌਧਰੀ ਸਾਹਿਬ ਸੌ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਨੀਂਦ ਨਹੀਂ ਪੂਰੀ ਹੁੰਦੀ। ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਮੂੰਹ ਦੇਖ ਲਓ ਕਿੰਨਾ ਦਾ ਹੋ ਗਿਆ। ਤੇ जनाब हो गया ठीक ठाक। लो जी, कार तो अभी हमारी सही नहीं हुई, उसका लंबा ही मसला बन गया है। तो अभी हफ्ता हो गया, कल को उसको पूरे 7 दिन हो जाने, क्योंकि फ्राइडे को ख़राब हुई थी। फ्राइडे को अभी तक नहीं आई है। कल को पूरे उसको 7 दिन हो जाने हैं। देखते हैं, पता नहीं क्या मसला। उसका इंजन सीज़ हो गया था, वो नया डलवा दिया है। अभी पता नहीं क्या मसला आ रहा है, वो सारा सही करवा रहे हैं। तो गाड़ी अभी तक कोई लापता है हमारी, इसलिए हम लोगों ने नई गाड़ी ले लिया, टेंड्रा। कहते ना, टेंड्रा शस्के वाली गाड़ी है, टेंड्रा। तो कल हमने व्लॉग भी अपलोड करना है आज टेंड्रा का। कल का व्लॉग हमने डाल दिया टेंड्रा का, आप देखें जाके। वीआईपी टेंड्रा। तो जनाब बड़ी स्पीड है उसकी, हाई स्पीड। फिर अपनी गाड़ी दूसरी भी आ जाएगी, फिर दो दो गाड़ियाँ आ जाएंगी, चस्के आ जाएंगे, चस्के। क्योंकि बंदा राहुल है। तो जा रही है जी शिवाली शिवाली। अब्बा से कहना है हसनैन का सदका दो, अब्बा से कहना है झोली को में। हाँ जी, आज तो जनाब थक गए हैं। पहले ये देखें, पेंट उठाया सारा, तो 60 आई थी बाल्टियाँ पेंट की, वो उठाई हैं सारी। अभी थोड़ी सी रहती हैं। तो फिर ये सारी सफाई वगैरह की है। वो चौधरी साहब देखें अभी भी कर लगे हुए हैं सफाई करने। तो ये देखें सारी जगह साफ़ की है। तो थोड़ा सा भी रह गया, आपको दिखाता हूँ। बाहर पेंट की बाल्टियाँ रहती हैं अभी। ये सारा सामान को ये पेंट की बाल्टियाँ रह गई, तो इनको भी रखना है। ऊपर से सामान सेट किया, ये देखें ऊपर भी है, ऊपर से सामान थोड़ा सेट किया। तो अभी जनाब थोड़ा थक गए हैं, थोड़ी बोतल शोतल पीते हैं, वीआईपी हो जाएंगे। बाल कटवाए हैं जनाब, बाल स्ट्रेट करवाए हैं। ये देखें, अभी नहाते हैं जाके, फ्रेश होके फिर आपसे मिलते हैं। हाँ जी, तो जनाब कैसा लगा आपको हमारा आज का व्लॉग? बाय बाय। तो सफाई सफाई सब कुछ हो गया है, सब क्लियर हो गया है, वीआईपी चस्के वाला हो गया है। तो मिलते हैं सुबह इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय बाय, टाटा।